नमस्कार, मॉर्निंग 100 માં આપનું સ્વાગત છે. હું છું પંકજ શર્મા. સમાચારોનો સિલસિલો શરૂ કરીએ. આજે પવિત્ર શ્રાવણ માસનો છેલ્લો સોમવાર. વહેલી સવારથી શિવાલયોમાં ભક્તોની ભીડ. સોમનાથ મહાદેવના દર્શન માટે ભક્તો ઉમટ્યા. હર હર મહાદેવના નાદથી શિવાલયો ગુંજી ઉઠ્યા. શ્રાવણ માસનો છેલ્લો સોમવાર હોવાથી ભક્તોની ભારે ભીડ. આજે શ્રાવણનો છેલ્લો સોમવાર. શિવાલયોમાં ભક્તોનો ઘોડાપૂર. અધિક માસને લીધે 59 દિવસનો શ્રાવણ 15 સપ્ટેમ્બરે પૂર્ણ થશે. 12મી સપ્ટેમ્બરથી જૈનોના પર્વાધિરાજ પર્યુષણ અને 19મી ગણેશ ચતુર્થીનો પ્રારંભ થશે. શ્રાવણના છેલ્લા રવિવારે અરવલ્લીના રામેશ્વર મહાદેવ મંદિરે 1008 દીવાની મહાઆરતી કરાઈ. આરતી પહેલા 501 દીવડા તળાવમાં વહેતા મુકાયા હતા. મહામારી નિવારવા દર વર્ષે તળાવમાં દીવા મૂકવામાં આવતા હોવાની ગામલોકોની માન્યતા. રાજ્યમાં છેલ્લા અઠવાડિયાથી વરસાદી માહોલ પર લાગી બ્રેક. હવામાન વિભાગે કરી આગાહી. દક્ષિણ ગુજરાતમાં સામાન્ય વરસાદની આગાહી. એમપી સિસ્ટમ સક્રિય થતા ગુજરાતમાં જામ્યો હતો વરસાદી માહોલ. ગુજરાતમાં સપ્ટેમ્બર મહિનામાં ફરી થશે વરસાદની જમાવટ. હવામાન નિષ્ણાત અંબાલાલ પટેલે કરી આગાહી. મધ્યપ્રદેશની વરસાદી સિસ્ટમ યુટર્ન લેતા ઉત્તર પૂર્વીય ભાગોમાં વરસાદ થઈ શકે. રાજ્યમાં 12 સપ્ટેમ્બર સુધી હળવો વરસાદ રહી શકે. સૌરાષ્ટ્રવાસીઓ અને દક્ષિણ ગુજરાતમાં વરસાદ અંગે ચિંતા કરવાની જરૂર નથી. અંબાલાલ પટેલે વરસાદને લઈ અનુમાન વ્યક્ત કર્યું. 14 સપ્ટેમ્બર સુધી બંગાળના ઉપસાગરમાં ભારે હલચલ રહેતા સૌરાષ્ટ્રમાં વાદળછાયું વાતાવરણ રહેશે. 13 અને 14 સપ્ટેમ્બરે બંગાળના ઉપસાગરમાં બનેલું લો પ્રેશર 16 અને 17મીએ મજબૂત બનશે. 17મી બાદ વરસાદી સિસ્ટમ એમપીના માર્ગે ગુજરાત તરફ આવશે. મધ્યપ્રદેશમાં ભારે વરસાદ થતા નર્મદામાં પાણીની આવક વધશે. 17મીની સિસ્ટમથી સૌરાષ્ટ્રના ભાગોમાં વરસાદ થશે. હવામાન નિષ્ણાત અંબાલાલ પટેલે સપ્ટેમ્બર માસના અંતમાં પણ વરસાદની શક્યતાને લઈ અનુમાન વ્યક્ત કર્યું. 22 અને 23મીએ દક્ષિણ ગુજરાત અને 27-28મીએ સૌરાષ્ટ્રના કાંઠા વિસ્તારમાં વરસાદ થઈ શકે. જન્માષ્ટમી બાદ હવે બીજા તહેવારોમાં પણ વરસાદ વિલન બને તેવી શક્યતા. આ વખતે નવરાત્રીમાં પણ વરસાદ આવે તેવી સંભાવના. હવામાન નિષ્ણાત અંબાલાલ પટેલે કરી આગાહી. દિવાળીના તહેવારોમાં પણ વરસાદની શક્યતા. નવા વર્ષના પ્રારંભે પણ ગુજરાતમાં વરસાદ થઈ શકે. મેઘરાજા બધા તહેવારો ગુજરાતમાં ભારે કરશે. નવરાત્રી પ્રારંભે 15મી ઓક્ટોબરે વરસાદ થશે. બંગાળ ઉપસાગરમાં ભયાનક વરસાદી સિસ્ટમ બનતા 16 નવેમ્બરથી ડિસેમ્બરના પ્રારંભ સુધી થશે અસર. અંબાલાલના મતે મોટા તહેવારો સમયે જ વરસાદ થઈ શકે. નવરાત્રી દિવાળી નવા વર્ષના પ્રારંભે વરસાદ થઈ શકે. બનાસકાંઠામાં ભાભરની ખડોસણ માઇનોર કેનાલમાં 10 ફૂટનું ગાબડું પડ્યું. કેનાલનું પાણી ખેતરોમાં ફરી વળતા 10 વીઘા એરંડાનો પાક ધોવાઈ ગયો. ખેડૂતોને ભારે નુકસાન થતા રોષ જોવા મળ્યો. ખેડાના સિંઘાલી ગામ નજીક કેનાલમાં ભંગાણ. આસપાસના ખેતરોમાં તમાકુના પાકમાં કેનાલનું પાણી ફરી વળ્યું. 2 હેક્ટર જમીનમાં ઉગાડેલ તમાકુના પાકને નુકસાન. અધિકારીઓની બેદરકારીથી ખેડૂતોની મુશ્કેલી વધી. ગીર સોમનાથ જિલ્લામાં સિંચાઈ વિભાગે છોડ્યું પાણી. 17 થી 18 ગામોના ખેડૂતોનો પાક બચાવવા પાણી છોડાયું. ગીરમાં પ્રથમવાર કેનાલ મારફતે પાણી છોડાયું. 40 દિવસથી વરસાદે લીધેલા વિરામથી પાણીના સ્તર ઊંડા જતા પાણી છોડવું પડ્યું. અમદાવાદ શહેરના મેયર, ડેપ્યુટી મેયર, ચેરમેન સહિત 5 હોદ્દેદારોની આજે વરણી કરાશે. ગુજરાત ભાજપ પાર્લામેન્ટરી બોર્ડની બેઠક બાદ નામોની આખરી યાદી પર પસંદગીની મહોર લાગશે. અમદાવાદના મેયર, ચેરમેનના સંભવિત નામોને લઈ બની યાદી. કાઉન્સિલરો, ધારાસભ્યો અને સંગઠનના સંકલન બાદ યાદી બનાવાઈ. 2 થી 3 ઉમેદવારોની ભાજપે બનાવી પેનલ. ભાજપ પાર્લામેન્ટરીની બેઠકમાં પેનલ પર થઈ ચર્ચા. આજે આખરી નામ પર લાગશે મહોર. મેયર માટે 2 દાવેદાર, મહિલા મેયર રહેશે. ડેપ્યુટી મેયર માટે પણ 2 દાવેદાર, ચેરમેન પદ માટે 2 દાવેદાર અને નેતા અને દંડક માટે 3 વ્યક્તિઓએ દાવેદારી કરી. બફાટ બાદ દિનેશ પ્રસાદે માફી માંગી. દિનેશે કહ્યું, અસુરો મારી પાસે વાણીવિલાસ કરાવે છે. અસુરી શક્તિઓ મારા શરીરમાં આવીને બોલાવી જાય છે. ભરૂચના કાવી ગામના રહેવાસી દિનેશે સનાતનને લઈ વિવાદિત ટિપ્પણી કરી હતી. સનાતન ધર્મ અંગે વધુ એક બફાટનો વિડીયો વાયરલ. આચાર્ય દિનેશ પ્રસાદ સ્વામીના નામે વિડીયો વાયરલ થયો. વ્યક્તિના કપાળ પરનું તિલક સ્વામિનારાયણ જેવું.
स्वामीनारायण संप्रदाय अनुयायी होवानुं अनुमान। आचार्य दिनेश प्रसाद स्वामी नामे वीडियो वायरल, वीडियो में व्यक्ति हिंदू धर्म विरुद्ध वफाट करते जोवा मळे छे। तेणे कह्युं स्वामीनारायण मंदिरों में देवी देवताओं ने काढवाना छे, आजे चाले छे ते लीला भगवान छे। भगवान स्वामीनारायण हिंदू धर्म थी कुराजी थया, अपने हवे देवी देवताओं साथे लेवा देवा नथी, आपणा भगवान अलग थी धर्म करी रहा छे। वीडियो में दिखातो व्यक्ति आखरे कोण ते अंगे सवाल। हिंदू धर्म विरुद्ध बफाट अंगे सनातन धर्मना संत ज्योतिर्नाथ की प्रतिक्रिया, जो सनातन नो भाग नहीं तो सनातन धर्मना प्रतीको अमने आपी दो, अमे तेमने आनंद थी लईने बीजे स्थापित करीशुं, हवे सहन शक्ति नी हद आवी गई छे। वीडियो मुद्दे डाकोरना महंत विजयदास जी ना प्रहार, कहू मने लागे छे दिनेश प्रसाद साइको छे, तेनी बात ध्यान में लेवा जेवी नथी, हिंदू धर्मना लोकोए आवी वात में आवुं नथी। कथित स्वामीना वाणीविलास सामे कुंडलिया हनुमानजी मंदिरना महंते आपी प्रतिक्रिया, अवधेश बापूए कहू सनातन धर्मनो अपमान साकी नहीं लेवाय, एक बाद एक विवादित निवेदनथी संतो महंतो लालघूम। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 12 सप्टेम्बरे आवशे गुजरात, विधानसभामां संबोधन करशे द्रौपदी मुर्मू। 13 सप्टेम्बर गुजरातनी ई एसेम्बलीनुं लोकार्पण अने आयुष्मान भव एप्लिकेशननुं पण लॉन्चिंग करशे। ज्ञान सहायक भर्ती मुद्दे लुणावाड़ा कांग्रेस एमएलए गुलाबसिंह चौहान मैदाने, लुणावाड़ा विधानसभा कांग्रेस धारासभ्यों सीएम ने पत्र, ज्ञान सहायक की भर्ती रद्द करने की रजूआत, 11 मसना करार पर शिक्षक भर्ती करने मुद्दे उठाव्यो वांधो। आज थी 5 दिवस गिरनार रोपवे सेवा बंद रहे, मेंटेनेंस की कामगी ने कारण 11 सप्टेम्बर थी 15 सप्टेम्बर सुधी रोपवे बंद रहे, 16 सप्टेम्बर थी रोपवे राबेता मुजब शुरू कर। कलोलना विजलपुर गामे नकली आधार कार्ड ना आधारे पासपोर्ट कढ़ावी विदेश यात्रा पर जनार आरोपी पकड़ायो। आरोपी विजलपुर खाते उस्मानिया टूर एंड ट्रावेल्स चलावतो होवानो सामे आव्यो, एसओजी ए आरोपी की धरपकड़ करी कार्यवाही हाथ धरी। द्वारका ना सलाया मा माता पुत्र ने वीज करंट लाग्यो, आ दुर्घटना में 7 वर्षना बाळकनु सारवार दरमियान थयुं मौत, करंट लागता माता पुत्र गंभीर रीते दाज्या हता, दुर्घटना बाद बन्ने ने जामनगर खसेड़ाया हता। राजकोटना राणसिकी गामे माता पुत्र तड़ाव में डूब्या, तड़ाव कांठे रमतो पुत्र तड़ाव में डूबता माताए पानी में छलांग लगावी हती, तड़ाव कांठे कपड़ा धोता समय घटना बनी, तंत्र द्वारा शोधखोळ कराता बनेना मृतदेह मळी आव्या। उत्तर प्रदेश राज्यपाल आनंदीबेन पटेल जूनागढ़ की मुलाकाते, जूनागढ़ की खानगी यूनिवर्सिटी कार्यक्रम में आनंदीबेन पटेले हाजरी आपी, आ कार्यक्रम में मेयर धारासभ्य डेप्यूटी मेयर सहित आगेवानोए आनंदीबेन स्वागत कर्युं। भारतीयों ने आकर्षवा ट्रम्प धोनी साथे गोल्फ रम्या, धोनी हाल अमेरिका में वेकेशन माणी रहा छे, त्यारे अमेरिका ना पूर्व प्रेसिडेंट ट्रम्प साथे धोनी गोल्फ रमता होय तेवो वीडियो सामे आव्यो। ग्रीस में 3 वर्षनो वरसाद 48 कलाक में ज पड़ी जता ताराजी सर्जाई, पर्वतों और खीण में भारे वरसाद ने कारण नदी नाड़ा भराई गया, लोकोना घरों में खेतरों में पानी घुसी जता भारे हालाकी। मोरक्को में शक्तिशाली भूकंप थी 2200 लोगों ना मौत थया तो 2500 से वधु लोग घवाया, सैकड़ों इमारतों ने भारे नुकसान थयु, तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट मराकेश ने पण नुकसान। मोरक्को में भूकंप ने पगले आफ्रिकन देश में 3 दिवसों राष्ट्रीय शोक जाहिर, 3000 की वस्ती धरावता एक गामना बधा ज मकानों धराशायी थया, इजरायल अमेरिका मदद माटे आगळ आव्या, डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर घायलों की सारवार करशे। इंडोनेशिया में 2 अलग अलग फेस्टिवल की रंगे चंगे उजवणी कराई, जेमां हजारों लोग जोड़ाया। केंडालिसाडा में आर्ट फेस्टिवल अने एम्ब्रेला फेस्टिवल में अनेक लोग जोड़ाया, आर्ट फेस्टिवल में 2000 कलाकारों जोड़ाया, परंपरागत संगीत अने संस्कृति प्रदर्शन करायुं। भावनगर बांद्रा ट्रेन ने पेसेंजरों द्वारा रणपुर स्टेशन पर रोकवामां आवी, प्रवासियों द्वारा ट्रेन में पानी सहित कोई व्यवस्था न होवानो आरोप लगावायो, आश्रे 26 मिनिट सुधी ट्रेन रोकवामां आवी। वडोदरा में गुजरात प्रदेश कांग्रेस प्रभारी मुकुल वासनिके पार्टी की बैठक योजी, बैठक में शक्ति सिगोही अमित चावड़ा सहित नेताओं हाजर रहा, बैठक बाद वासनिके आगामी दिवसों में पार्टी मजबूती थी विविध क्षेत्रों में काम करते जणाव्युं।
लोकसभा चूंटणी पहला गुजरात कांग्रेस एक्शन मोड में। कांग्रेस अनेक पड़कारों सामनो करी चूंटणी में नवी रणनीति साथ मैदान में उतरशे। हाल प्रदेश कांग्रेस प्रभारी गुजरात को वध्यो प्रवास। कांग्रेस नेता अमित चावड़ा जनमंच माध्यम थी प्रजाना प्रश्नों ने लई प्रजानो विश्वास कांग्रेस तरफ वधारवा प्रयास। प्रदेश कांग्रेस प्रमुख शक्तिसिंह गोहिल 3 महीना प्रमुख बन्या बाद जनअधिकार पदयात्रा नेजा हेठ जिला कक्षाए प्रवास करी संगठन मजबूत करवा पर आपी रह्या छे भार। लोकसभा की चूंटणी पहला पास सक्रिय पाटीदार अनामत आंदोलन समिति तमाम कन्वीनरो एक मंच पर भेगा थया। मेहसाणा रणेला में पास कन्वीनरो स्नेह मिलन कार्यक्रम बहुचराजी पास टीमे आयोजन करता कन्वीनरो एक मंच पर एकत्र थया। भरूचना दहेज बायपास थी औद्योगिक वसाहतों ने जोड़तो मार्ग बिस्मार बन्यो। जंबूसर विलायत ने सायखा औद्योगिक वसाहत ने जोड़तो मुख्य मार्ग पर ठेर ठेर खाड़ा पड़ा। कमरतोड़ रस्ता ना कारणे वाहन चालको परेशान। મહેસાણાના ઊંઝા પાલિકા પ્રમુખની ચૂંટણીને લઈ એમએલએ અને સીએમ વચ્ચે બંધ બારણે બેઠક મળી। કિરીટ પટેલે મુખ્યમંત્રી સાથે કરી ચર્ચા। મહેસાણાના કાર્યક્રમ દરમિયાન યોજાઈ બેઠક પ્રમુખની ચૂંટણીને લઈ ભાજપના કેટલાક સભ્યોમાં નારાજગી। દાહોદમાં ટ્રાફિકની સમસ્યા નિવારવા માટે જિલ્લા પોલીસ વડાએ જાતે સ્થળ નિરીક્ષણ કર્યું। શહેરમાં બસ સ્ટેશન વિસ્તાર સ્વામી વિવેકાનંદ ચોક ચાર રસ્તા બિરસા મુંડા સર્કલ એમજી રોડ પર પોલીસે ફૂટ પેટ્રોલિંગ કર્યું। जूनागढ़ पर्यटन स्थलों पर आता प्रवासियों की सुरक्षा ने लई पुलिस तंत्र एक्शन मोड में। 18 पुलिस स्टेशनों में अलग अलग 32 पॉइंट पर चेकिंग हाथ धरायू। ऑटो रिक्शाओं चेकिंग करता कुल 104 शख्सों विरुद्ध कार्यवाही कराई। ऑटो रिक्शा ने चेक करता नंबर प्लेट वगरनी 63 रिक्शाओं मिली। ड्रिंक एंड ड्राइव और हथियारों की हेराफेरी करता रिक्शा चालकों सामे पण कार्यवाही करी। गैरकायदे चीज वस्तुओं की हेरफेर और वधु पेसेंजर मामले 16 रिक्शा चालकों विरुद्ध कार्यवाही कराई। राजकोट मनपाए 12-20 सप्टेम्बर सुधी कतलखाना बंद राखवा माटे जाहिरनामु बहार पाड्यू। जैनोना पर्युषणना तहेवार निमित्ते नॉनवेजना वेचाण पर प्रतिबंधनु जाहिरनामु बहार पड़ायू। आ जाहिरनामु भंग करनार पर कायदेसरनी कार्यवाही कराई। राजकोटमां योजाई रहेला सौराष्ट्रना सौथी मोटा लोकमेळो पूर्ण थयो। अंतिम दिवसे मेळामां उमटियुं मानव मेहरामण। अत्यार सुधीमां आश्रे 7 लाख जेटला लोकोए लीधी हती मेळानी मुलाकात। राजकोट में हीरासर खाते आवेलू इंटरनेशनल एयरपोर्ट कार्यरत थयू। एयरपोर्ट पर डोमेस्टिक फ्लाइट शुरू कराई। प्रथम फ्लाइट इंदौर थी राजकोट आवी त्यारे वॉटर कैनन थी करायू स्वागत। हीरासर एयरपोर्ट पर रास गरबानी रमझट जोवा मळी। गरबाना ताले प्रवासीओनुं स्वागत करवामां आव्युं। हीरासर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर थी दररोज 11 जेटली फ्लाइट ऑपरेट थशे। राजकोटना आधुनिक नवा हीरासर एयरपोर्ट पर बस सेवा शुरू। मुसाफरों की सहूलियत माटे एसटी द्वारा इलेक्ट्रिक एसी बस शुरू कराई। राजकोट बस पोर्ट पर थी एयरपोर्ट सुधी की टिकट मात्र 100 रूपये लेवाशे। धारासभ्य डॉक्टर दर्शिता शाहना हस्ते लोकार्पण थयुं। दाहोद शहर बिरसा मुंडा सर्कल पासे बे आखला वाखड़ा। बे आखलाओ वच्चे युद्ध थता राहदारी में अफरातफरी। बाइक सवार ने टक्कर लागता लोग में भय फैलायो। रखड़ता ढोर की समस्या ने लई तंत्र की कामगीरी पर उठ्या सवाल। વલસાડના ધરમપુરમાં રખડતા ઢોરનો આતંક આખલાએ યુવકને સિંગડે ભરાવ્યો। આખલાના હુમલાની ઘટના સીસીટીવીમાં છે। વલસાડના ધનોરી ગામમાં કદાવર દીપડીના 2 બચ્ચા મળ્યા। કુંભરવાડ ફળિયા વિસ્તારમાં પસાર થતા એક યુવક દીપડીના 2 બચ્ચાઓને જોઈ જતા વન વિભાગને જાણ કરી હતી। દીપડીના પંજાના નિશાન પણ દેખાતા લોકોમાં ભય ફેલાયો। દાહોદના ચમારિયા ગામે દીપડાએ બકરા પર હુમલો કર્યો। એક બકરાનું મારણ કરી એકને ચિંદલમાં ખેંચી ગયો। દિવસે દીપડાએ હુમલો કરતા ગ્રામજનોમાં ભયનો માહોલ। વન વિભાગે પાંજરા મૂકી દીપડાને પકડવા તજવીજ હાથ ધરી। જામનગરના જામજોધપુરમાં દીપડો પાંજરપુરાયો। દીપડો દેખાતા સમગ્ર વિસ્તારમાં હતો ભયનો માહોલ। દીપડો પાંજરપુરાતા લોકોએ લીધો રાહતનો શ્વાસ। વડોદરા જિલ્લાના સેગવા ગામે અજગરનું રેસ્ક્યુ કરાયું। સીમ વિસ્તારમાંથી 7 ફૂટ લાંબા અજગરનું રેસ્ક્યુ કરવામાં આવ્યું। વાઇલ્ડ લાઇફ રેસ્ક્યુ ટ્રસ્ટના કાર્યકર્તાએ અજગરનું રેસ્ક્યુ કરી જંગલમાં સુરક્ષિત છોડી મૂક્યું। સુરતના લિંબાયતમાં 15 વર્ષ પૂર્વે ધાડ પાડનાર કેસરિયા ગેંગ ઝડપાઈ। પોલીસે કેસરિયા ગેંગના 4 શખ્સોની ધરપકડ કરી। 2008માં લિંબાયત અને ડિંડોલીમાં 25 ધાડપાડુઓએ મકાનોમાં ધાડ પાડી હતી। જમીન વિવાદમાં બાતમીના આધારે પોલીસે ઓપરેશન પાર પાડ્યું। સુરતમાં ડભોલીના હળપતિવાસમાં જુગારધામ પર સ્ટેટ મોનિટરિંગ સેલના દરોડા।
19 जुगारियोंनी धरपकड़, चार शख्सों ने वॉन्टेड जाहिर कराया। घटनास्थले थी कुल 50,000 थी वधुनी रोकड़, मोबाइल अने वाहनों जप्त। सूरत में अपहित बाड़क की हत्या बाद कार्यवाही, पुलिसे चार शंकास्पद आरोपी की ओळख करी, एक आरोपी की धरपकड़। आरोपी और मृतक एकबीजा ने ओळखता होवानो खुलासो। गत 8 तारीखे बाळकनु थयुं हतुं अपहरण। कड़ोदरा पासेथी बाळक ट्यूशनमांथी परत घरे फरी रह्यो हतो त्यारे आरोपी बाळकने साथे लई गया हता। अपहरण बाद आरोपीए बाळकना पिता पासे मांगी हती 15 लाख रूपयानी खंडणी। अमदावाद साइबर क्राइमे बनावटी साइबर एक्सपर्टनी करी धरपकड़। एमिगो एथिकल हैकिंग एंड साइबर सिक्योरिटीना नामे चलावे छे ऑफिस। तेमना ग्राहकोनी माहिती एकबीजाने वेचीने पड़ाव्या हता रूपिया। फरियादीना घरमां घुसी 4.5 करोड़नी खंडणी पण मांगी होवानी फरियाद। अमदावाद शहरना नारोल विस्तार में पत्नी की हत्या करनारा पति की धरपकड़ कराई। आंतरिक झगड़ो उग्र बनता पिराणा रोड पर जाहिर में छरीना घा झीकी करी हती पत्नी की हत्या। अमदावादना चांदखेड़ा में सोना ग्रुप ट्यूशन चलावता शिक्षके विद्यार्थी साथ छेड़ती करी। विद्यार्थिनी ट्यूशन क्लास जॉइन कर्याना पहला ज दिवसे शिक्षके कृत्य कर्यु। विद्यार्थिनी परिवार फरियाद नोधावता शिक्षक की धरपकड़। राजकोट शहरना यूनिवर्सिटी रोड पर आधेड़ पर हुमलो। धोबीए कपड़ानी लॉन्ड्रीना रूपया बाकी होवाथी आधेड़ पर कातर वड़े जीवलेण हुमलो कर्यो हतो। इजाग्रस्त ने सारवार माटे खसेड़ी यूनिवर्सिटी पोलीसे आरोपी की धरपकड़ करी। राजकोटना लोकमेड़ा बाळकी पर दुष्कर्मनो प्रयास। परिवार चक्रोड में बेसवा गयो त्यारे 2 वर्षनी बाळकीने आपी हती साचवा। सगी काकीना भाईए ज कर्यु घृणास्पद कृत्य। फरियाद नोधाता पोलीसे आरोपी की धरपकड़ करी। वडोदरा मनपा में आज होदेदारों की थशे जाहिरात। मेयर डेप्यूटी मेयर और दंडक सहित पदों पर वरणी कराशे। सवारे 11 कलाकनी मनपा की सभा में नामों की जाहरात थशे। सभ्यों की निमणूक बाद चेरमेन की थशे नियुक्ति। दाहोदना झालोद तालुका की युवती नामनू फेक इंस्टाग्राम आईडी और व्हाट्सएप ग्रुप बनावनार आरोपी की धरपकड़। आरोपी अंगत अदावत राखी युवती फेक एकाउंट बनावी अश्लील फोटो पोस्ट कर अभद्र मैसेज वायरल करते हतो। दाहोदना लीमड़ीना वेपारी ने 2 भेजा बाजुए 12 लाख नो चूनो लगाव्यो। फॉरेक्स ट्रेडिंग ना नामे नफो कमावानी लालच आपी करी छेतरपिंडी। आरोपीए इंस्टाग्राम मार्फते कर्यो हतो वेपारी नो संपर्क। बनासकांठाना अमीरगढ़ना एडवोकेट साथे पीएसआई नी परीक्षा पास करावाना नामे ठगाई। बेरणा गामना 3 शख्सो विरुद्ध फरियाद नोंधावी। परीक्षा पास करावा 20 लाख नी मांगी अने 2 लाख एडवांस लीधा हता। मोरबी जिल्लाना माड़िया मियाणामां महाकाळी मंदिरमां त्राटक्या तस्करो। दान पेटीमां रहेली रकम अने सोना चांदीना मुगटनी चोरी करी फरार थया। समग्र चोरीनी घटनाना सीसीटीवी दृश्यो सामे आव्या। पोलीसे तपास हाथ धरी। पोरबंदरना लोकमेळामां फायर ऑफिसर राजीव गोहिल पर जीवलेण हुमलो। फायर ऑफिसरना गाड़ीना कांच तोड़ीने मार्यो मार। ट्राफिक ने लईने गाड़ी हटावानुं कहेता केटलाक लोकोए कर्यो हतो हुमलो। फायर ऑफिसर ने सारवार माटे खसेड़ाया। भरूचना नर्मदा ब्रिज पर थी युवके लगावी मौत की छलांग। स्थानिक तरवैयाओनी मदद थी युवकनो जीव बचो। नदी में नावड़ी मार्फते युवक ने किनारा पर लवायो। पुलिसे समग्र मामले युवकनी पूछपरछ हाथ धरी। गीर सोमनाथना उनामा मछुंद्री नदी नजीक थी युवकनो मृतदेह मळ्यो। युवकनो अकस्माते पड़ी जवाथी मृत्यु थयुं होवानुं अनुमान। पुलिसे समग्र मामले कार्यवाही हाथ धरी। राजकोटना जेतपुर में महिला कोंस्टेबल ना आपघात मामले सर्किट हाउस में बैठक। कैबिनेट मंत्री कुंवरजी बावड़ियाए मृतकना परिवार अने कोड़ी समाज ना आगेवानों साथे मंत्रणा करी। मृतकना मोबाइल माथी मळेली चेटना आधारे 3 पोलीस कोंस्टेबल पर परिवार ना आक्षेप। सूरतना खटोदराना शीतल शॉपिंग सेंटरना 3जा माड़थी युवके लगावी मौतनी छलांग। पाटापिंडी करेली हालत में युवके 3जा माड़े पोतानुं बेग मूकीने छलांग लगावी हती। मृतकना गळामां पण ईजाना निशान मळी आव्या। राजकोटना खीरसरा गाममां स्मशान गृहनो स्लेब धराशायी थता एक व्यक्तिनुं मौत। 2 लोको गंभीर रीते ईजाग्रस्त थता सारवार माटे होस्पिटल लई जवाया। सूरतना पांडेसरामां दीवाल पड़ता बाळकनुं मौत। 5 वर्षना बाळकनुं काटमाळ नीचे दटाई जवाथी मौत। लोखंडना गेट अने दीवाल पर चढ़ीने रमी रह्यो हतो बाळक। 7 फूटनी दीवाल अचानक पड़ता बाळक काटमाळ नीचे दटायो। अमरेली धारी अमरेली रोड पर
अकस्मात में बेना मौत। देवराजिया गाम नजीक वृक्ष साथ बेकाबू कार अथड़ाता कार में सवार बे महिला ना मौत अने त्रण ने गंभीर इजा। अमरेली थी दीव तरफ जती कार ने अकस्मात नड्यो। धारी अमरेली रोड पर एसटी बस ने नड्यो अकस्मात। धोराजी महुआ रूट की एसटी बसे काबू गुमावता दुर्घटना सर्जाई। 15 मुसाफरो ने नानी मोटी इजा, मोटी जानहानि टळी। अकस्मात बाद पुलिस पण मुसाफरो नी बहार आवी। इजाग्रस्त बाळको सहित मुसाफरो ने पुलिसे पोतानी गाड़ी में होस्पिटले पहोंचाड्या। तो धारासभ्य जीवी काकड़िया पण लीधी स्थल की मुलाकात। गीर सोमनाथ ना तालाला ना अंकोलवाड़ी सुरवा नजीक अकस्मात। एसटी बस अने बाइक वच्चे अकस्मात थता एकनु मौत, एक बाइक सवार गंभीर रीते इजाग्रस्त थता सारवार माटे वेरावल रेफर करायो। बोटादना गढ़ा में पानी शुद्धिकरण प्लांट में क्लोरीन गैस नो बाटलो लीक थयो। नगरपालिका कर्मचारी जीवना जोखमी बाटलो जेसीबी द्वारा पानी में नाख्यो। नगरपालिका चार जेटला कर्मचारी की तबियत लथड़ता सारवार माटे खसेड्या। कच्छना मुंद्रा नजीक केनाल में डूबवा बेना मौत। बन्ने मृतदेह ने बहार कढ़ाया, हजू पण अन्य लोग डूबिया होवानी आशंका। पुलिस अने फायर विभागे शुरू करी शोधखोळ। अंबाजी में जीवना जोखमे सेल्फी लई रहा छे युवको। तोतिंग पत्थर पर चढ़ीने सेल्फी लेता प्रवासी जोवा मळ्या। एक पत्थर पर अनेक युवानो चढ़ीने लई रहा छे सेल्फी। तंत्रनी कार्यवाहीना अभावे बनी शके छे मोटी दुर्घटना। अमदावाद रिवरफ्रंट पर नियम तोड़ी बस घुसाड़वानो वीडियो वायरल। रिवरफ्रंट पर बस प्रवेश माटे प्रतिबंध होवा छतां एमटीएस प्रवेशी। शहरना आश्रम रोड, एलिस ब्रिज, नेहरू ब्रिज पासेथी बस माटे व्यवस्था होवा छतां बस रिवरफ्रंट पर घुसी। सूरतना वरेथी गामना तळावमां नहावा पड़ेल श्रमजीवी डूबिया। तळावमां नहावा पड़ेल पतिनो मौत, पतिनो आबाद बचाव। फायर ब्रिगेडना जवानोए मृतदेहनी शोधखोळ करी। डेडियापाड़ाना कुवा गामना दंपति तळावमां नहावा पड़्या हता। गांधीनगर जिल्लानुं नवुं पंचायत भवन 7695 चौरस मीटर जग्यामां निर्माण थशे। दहेगाम तालुका पंचायतनुं भवन पण 3900 चौरस मीटरमां अंदाजे 3 करोड़ 10 लाखना खर्चे आकार पामशे। गांधीनगर जिला पंचायत भवन में मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल हस्ते भूमिपूजन करायु। कार्यक्रम में राज्यकक्षा मंत्री वचुभा खाबड़, जिला पंचायत प्रमुख दिलीप पटेल, अल्पेश ठाकुर सहित धारासभ्य हाजर रहा। सुरेन्द्रनगर दूधरेज वढ़वाण संयुक्त नगरपालिका द्वारा महानुभावों सम्मान समारोह। 8 महानुभावों सम्मान में प्रतीक तख्ती अनावरण थयु। घरशाला रोड पर नवनिर्मित सर्कल ने वढ़वाण कांग्रेस पूर्व धारासभ्य अरविंद भाई आचार्य नाम अपायु। पालिका कचेरी में वढ़वाणना नामदार ठाकुर साहेब सुरेन्द्रसिंहजी और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की प्रतिमा अनावरण थयु। विधानसभा नायब मुख्य दंडक, धारासभ्य, पालिका प्रमुख वीरेन्द्र आचार्य हस्ते अनावरण करायु। कोडिनार सोलव धाम में सरस्वती सम्मान समारोह योजायो। कार्यक्रम में ऋषि भारती सहित अनेक संतो और कोड़ी समाज आगेवानो उपस्थित रहा। कोडिनार तालुका समस्त कोड़ी समाज विद्यार्थियों सम्मान करायु। गुजरात राज्य में कोड़ी समाज प्रतिनिधित्व ने लई ऋषि भारती बापू निवेदन। कहू गुजरात राजण में 43 धारासभ्य कोड़ी समाज सनातन धर्म छोड़ी अन्य धर्म में जाए तो शू थाय तमाम सनातनी ने खबर है। महसणा शंकुज वॉटरपार्क खाते होलिस्टिक हेल्थ विषय पर सेमिनार योजा। मनोवैज्ञानिक योगा नेत्रोपेथी फॉर वेलबीइंग विषय पर माहिती आपवामां आवी। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल पण हाजर रह्या। नेत्रोपेथी फॉर वेलबीइंग ना समापन समारोह की अध्यक्षता करी। मॉर्निंग 100 में अत्यारे आटलू ज। नमस्कार।